मेरा प्रयास है कि देखिए आप देख रहे होंगे मेरे पीठ पर पौधा है और पौधा से ऑक्सीजन निकलती है, मास्क के माध्यम में नाकों तक आ रही है। मैं बताने का प्रयास करता हूँ, अभी आप चेतो, अभी आप सुधर जाओ, अभी आप नहीं चेतोगे तो ऑक्सीजन कमी होगी, जिससे भी आपके पीठ पर ऑक्सीजन सिलेंडर हुआ करेगा। मैं पूरे देश भर में जा जाकर ऑक्सीजन बचाओ यात्रा कैंपेन चला रहा हूँ। लोग कहता हूँ कि आप अपने बर्थडे हो या शादी के सालगिरह हो, आप पौधरोपण करिए केक काटने के साथ साथ या केक काटने के बजाय। और आप लोगों से भी अनुरोध होगा कि आप लोग भी बर्थडे के अवसर पर, शादी के सालगिरह के अवसर पर पौधरोपण करें।